मैं सरकार का ध्यान पत्रकारों की सुरक्षा एवं उन्हें मूलभूत सुविधा प्रदान किए जाने की तरफ आकृष्ट कराना चाहता हूं। पत्रकारों द्वारा सरकारी तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार एवं अराजक तत्वों के खिलाफ खबरों को उजागर करने में निरंतर उन्हें धमकियां मिलती रहती हैं और उनके साथ मारपीट व अन्य कई दुर्घटनाएं भी होती हैं, जिससे कई कलमकार अपनी जान गंवा चुके हैं। उनकी आर्थिक स्थिति अत्यंत दयनीय है, जिसके कारण उन्हें अपना व अपने परिजनों का गुजारा करने में भी काफी असुविधा का सामना करना पड़ता है। इसलिए पत्रकारों की सुरक्षा हेतु पत्रकार सुरक्षा कानून लागू किया जाना अति आवश्यक है। जनपद वाराणसी में पत्रकारों को सर्किट हाउस में जाने से मना करने का तुगलकी फरमान सुनाने वाले अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई के साथ ही प्रदेश में सभी पत्रकारों को 20 लाख तक का कैशलेस इलाज, नए पत्रकारों को 10,000 एवं 20 वर्ष तक कार्य कर चुके वरिष्ठ पत्रकारों को 25,000 रुपया प्रतिमाह गुजारा भत्ता, 1 करोड़ तक का जीवन बीमा, उन्हें अन्य योजनाओं से लाभान्वित करना एवं आवास विकास व विकास प्राधिकरण के माध्यम से नो प्रॉफिट नो लॉस के आधार पर भवन ऑब्लिक प्लाट उपलब्ध कराया जाना जनहित में आवश्यक है। अतः जनहित में लोक महत्व के इस सुनिश्चित विषय पर हम सदन का ध्यान आकृष्ट कराते हुए आवश्यक कार्रवाई की मांग करते हैं।